फिल्मों में साउंड इफेक्ट कुछ इस तरह से बनाए जाते हैं। नंबर 1, मूवी में जो पटाखों की आवाज होती है उसे रियल में कार को बैलून के ऊपर चलाकर रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 2, घोड़े के दौड़ने की आवाज को नारियल से कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 3, मूवी में सुनाई देने वाले जानवरों के पंजों की ये आवाज चुगल में मैट से कुछ इस तरह से तैयार की जाती है। नंबर 4, हवा के चलने की आवाज एक बोतल में फूंक मारकर कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 5, फिल्मों में जो थप्पड़ मारने की आवाज होती है वह एक्चुअल में चप्पल के पीटने की आवाज होती है।